आज मैं बना रही हूँ गर्मा गर्म पालक पकोड़े, बिल्कुल क्रिस्पी, बिल्कुल चटपटे। ठंड का मौसम हो या बारिश का, पालक पकोड़े हमेशा परफेक्ट लगते हैं। सबसे पहले एक बाउल में बेसन लो, आप चाहिए तो राइस फ्लावर भी ऐड कर सकते हो क्रिस्पीनेस के लिए। फिर उसमें स्पाइसेस ऐड कीजिए, मिर्च पाउडर, हल्दी, नमक। आप चाहिए तो जीरा, अजवाइन, धनिया ये भी ऐड कर सकते हो। उसका बैटर बना के लीजिए। बैटर ना ज्यादा थिक होना चाहिए, ना ज्यादा पतला। अब पालक का एक एक पत्ता लो, बैटर में डिप करो और गरम तेल में केयरफुली ड्रॉप कर दो। फ्लेम मीडियम करो ताकि पकोड़े अंदर तक अच्छे से कुक हो जाए और बाहर से क्रंची बने। गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करते रहो। बस आपके पालक पकोड़े एकदम रेडी। तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।